ଇସ୍ ପୁରା ଡ୍ରାଏ ହେଇଗଲାଣି। କେତେ ଟାଣ ଟାଣ, ଇସ୍ କି ଖଦଡ଼ା ଖଦଡ଼ା। Wow, wow, now it looks so soft. soft ଦେଖାଯାଉଛି ଏବେ। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। आपन को मोर नुआ ब्लॉग को बहुत सारा स्वागत। टाइम आसी गलानी 11:30। तमने आपन भाबुथिबे डुगी ऑलरेडी सोई सारथिबणी। आज देखिबा रोषे भी अधा अधी सरी आसलानी। रेसिपी मु आपन सहित शेयर एते करि पारिनी, किंतु मु आपन लास्ट रे देखैबी मु कोन करिछि। आज तो गुरुवार अछि, सादा ही हेतिबो निहाती भाबे। तो आज कहीं टिके मु भाबिली मो मुहटा बहुत ड्राई ड्राई होकर केमती पूरा एकदम केमती आवाज हो रुका रुका केमती गोटे आवाज हो। तो आज मु भाबिली गोटे आमे बनैबा पैक आउ मुह को टिके सॉफ्ट सॉफ्ट बनैबा। तो पैक पाई मु आपन को फर्स्ट देखौची मु कौन कौन सामान नेची। एठी देखंतु मु गोटे छोट बाउल नै जाईची। रे नेची मु कौन कौन गोटे चम्मच बेसन, गोटे चामच टिके कम हळदी गुंड, अल्प टिके माने गोटे चामच अधा महू, जस्ट 2 बुंदा लेंबू एतिकी नेची। देखि पड़थिबे आपण माने एठी बेसन, हळदी गुंड आ महू और लेंबू। तो आकु फर्स्ट हमें भल से मिसई दबा। मिसैबा पूर्वर मु फर्स्ट टिके सेट हो जाए। एठी मु गोटे टावल एमती छोट टर्किश रखीदबा, टिके पार्लर पार्लर फील आसबो ना। तो यहाँ को एमती रखी सारा पर ये बिंदीटा को काढ़ीदबा। रेडी ना खसी जाऊँगी। बस तो या मु हाथ रे ही मिसेबी। एटा तो अभी एकदम सुखा अच्छी। एको टिके पेस्ट बनेबा पाई मु नेबी साहाଯ୍ୟ क्षीरर। क्षीर आपन एठी कंचा क्षीर देबे। सीझा क्षीर देकी किछि लाभ नै, तो आपन कंचा क्षीर देबे। सेमिति तो फेस पैक बहुत सामान रे बड़े माने बने, चा पत्ती रे, कॉफी पाउडर रे, बाकी टमाटो आलू केते सब जहा से देखो ते मोर क्षीर आनी छी। अल्प टिके टिके जस्ट गोटे चम्मच फर्स्ट दबा। एटा अपन चम्मच भी नहीं परिबे, जेहेतु मो हाथ रे तो लगेबी, तो मो हाथ रे ही एको मिसे दउची। तो क्षीर को आप देखिए टिके टिके देवे ये। मुझे आउ टिके दउची क्षीर। बस पाखापाखि 2 चम्मच क्षीर लगे, कहीं गोटे चम्मच अच्छी बेसन, गोटे चम्मच रु कम हलदी। तो ये सब को भले से हमें मिसे दबा। ताको बेसी पतला करिबेनी कि बेसी गाढ़ा भी करिबेनी। ये देखो तो मुझे हाथ में केमती मिसौचे। आपको टिके हमें आराम से मिसई देला परे सब सामान बढ़िया से देखो तो पूरा मिसी जाइए। ये पड़वार नहीं ना, पड़ोनी क्या से एकदम चिपकी जाइए से भितर। तो एबे आपको आमे लगेबा हमर ड्राई ड्राई फेस रे। अरे वाह बढ़िया लगुच। क्षीरटा टिके फ्रिज रे थिला तो टिके ठंडा ठंडा। हाँ खास करी आई साइड तले आई माने जो डार्क सर्कल सब होइची न सोई कि राति रे ठीक से। बाकी ये टिके कला कला हो मो फेस सारा। तो कौटी कला कौटी धला एमती हम आ कौन करबा। तो आपको पूरा साइज रे फेस रे एकदम लगला बेलू तो मस्त लगुच। नोज रे टिके नाक को टिके करदेबा हल्दी हल्दी। बस जिते बेले आम एमती स्किन रो निज निजर माने निजर स्किन रो केयर नौचे बहुत मजा लगुच ना। किंतु नॉर्मल डेली काम दाम रे निज कथा बुझापे टाइम ही नहीं। मु तो सत्य कहबा गले माने
जहाँ तो मोर हेयर अच्छी से मुंड भी कुंडाए ना 3-4 दिन पर्यंत एत माने मु डुगी सहित लगी लगी कि मु भूली जाए कि मु कौन करार अच्छे कौन न करार अच्छे। तो यहीटा हो गला आखि गुड़ाक भी टे भलसे लगेदबा और टे रही जाइए मेकअप लगेदबा कहीं छाड़ा मेकअपटा भी तो जमी पूरा जाइए। तो फ्रेंड्स एमती आप मझे मझे टे निजर भी केयर नियंतु। ये जो हल्दी आ बेसन बेसनटा स्किन को पूरा माने क्लीन कराए। जो मैं नॉर्मली फेस वॉश साबुन ये सब जिन यूज करने अपेक्षा आम जब डेली मोर पार्लर फिल खसीगला छाड़ बाहर करदे। तो ये आराम से लगेदबा। तो बेक फेक बढ़िया से चारिड़े लगेला देखा जाऊँ कौन मु पूरा हल्दी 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 बसंत हल्दी बसंत तो मुझे माने रियल देखनी केबे। तो यहाँ होगला चारिड़े ये कौन टे कम लगी जाइए भलसे लगेदबा अच्छी तो गोटा कौन नष्ट करवा बस होगला मोर फेसटा एकदम हलदी हलदी। बस रेडी फिनिश। पूरा चारिड़े लगी जाइए आपको आम कि टाइम एमती छाड़ीदबा आ कथबार्ता जदि करवा एगुड़ा सब टिके कौन लगे जमी लगे टाणी हो जाऊँ। तो ठीक अच्छे तथापि मु कथा कहबी। तो ये देखु चारिड़े मु पूरा भलसे लगे देती। तो ये आम आपको टिके समय छाड़ीदबा मुझे देखा मजी खाइबार कौन बन कि स्पेशल नहीं। चलते देखा मु कौन खाया बन आम जीवारी ए रोसे ये देखो फ्रेंड्स मु बसई आलू बंधा कोबी भजा विथ टिके ग्रीन मटर यहाँ मु खाली लुण हल्दी देकी भाजला परिका ही करी आधे मुझे देदेवी एवं लंका गुंड कहीं मुझे लंका फंका किसी फुटे भी नी अल्प टिके लंका गुंड देदेबा आपको आम ए भलसे टिके घाटी दबा। बस टिके गैस फ्लेम को हाई करके मुझे भाजी कहीं ये ऑलरेडी सीझी गला मुझे किसी मसला देनी आज खाली लुण हल्दी लंका गुंड बस और तेल फुटन टिके तो पड़ी। तो आज आ कि हबार नहीं खाली भात डाली ये भजा होती। तो ये टिके आ जहाँ पानी अच्छे टिके हाई फ्लेम रे मरी जाए तापर मुझे गरम मसला देदेवी बस रेडी हो मोर बंधा कोबी आलू भजा। इपटे मो फेसटा देखो एकदम ओदा ओदा अच्छी आहरी भलसे सुखनी कौटी कौटी टे अधिका अधिका भी हल्दी लगी जाइए चलो मत लगे कौन अच्छे पार्लर जाते पार्लर रे फेशियल करती ना मैंने से जो मसाज दिखती लगे जमी बहुत बड़ा मस्त लगे। किंतु आम घरे भी जिते फेशियल कले भी निजे निजे हाथ को एमती करने अपेक्षा पार्लर जाकि करदे टे भल लगे कि पैसा देवाक पड़े। तो आम घरे भी कर घर जदि आउ किए अच्छे कहीकि आम करदे पार किसी प्रॉब्लम नहीं। हाँ पार्लर जो एक्स्ट्रा खर्चरा से बंचीज किंतु बेले बेले पार्लर भी पड़ेगा सेटिकार जो रिलैक्सेशन से आमको मिल जाव। तो यहाँ मोर टिके सुखापी टाइम नब से भितर आम देखा आम भजाटा कौन है ये देखो भजार पानी तो अधा पूरा बहुत कम ही अच्छी सब सुखीगला। ये मुझे देदेवी आमर घर तैयारी गरम मसला आपको आम भलसे घाटी देवा से हाई फ्लेम रे ही आउ 2-3 मिनिट छाड़देवा तापर गैस को बंद करदेवा। ये देखो फ्रेंड्स भजा ऑलरेडी हो गला आपको आम गैस को बंद करदेवा। बस रेडी हो गला मोर गरमा गरम बंधा कोबी आलू भजा। तो फ्रेंड्स मोर फेस पैक ऑलरेडी पूरा सुखिकी एकदम पूरा टाण हो गला जमी लगुच मुँह को पूरा फटे बाहरी जीव हल्दी सब। तो एबे आम ये हल्दी को छड़ेदबा बेसी टाइम रखानी जिते बेले भी आपण माने फेस पैक जहाँ भी लगुच रिमूव कर सब चेष्टा करेंगे टिके हल्का उषुम पानी रे ताको बाहर करने कहीं जो आप गरम पानी रे से बाहर कर फेस पैकटा को तो मुहर से जो माने फेस माने आपको आहरी बहुत सॉफ्ट लगे बहुत क्लीन भी देखा
बहुत रिलैक्स भी लगे आपको। तो मुझे गोटे टावल को गरम पानी रे बुड़े बुड़े आस्ते आस्ते सफा कर देखते केते क्लीन देखा। वाओ इट्स लुक सो सॉफ्ट सॉफ्ट। तो आस्ते आस्ते आम सब गुड़ाक बाहर करदे। लगेला बेले जमी थंडा थंडा लगे आराम लगुला ना, एबे बाहर कला बेले भी गरम गरम टिके लगे बढ़िया लगुच मस्त। आप थे घरे निहाती भाव एमती ट्राए करूँ केमती लगी मत कमेंट्स तो निहाती भाव जनइबे। ये देखो फ्रेंड्स पूरा मुह को क्लीन कर सारा आपण बिलीव करेंगे जो फर्स्ट जो रुखा रुखा थिला जो ड्राइनेस थिला जो आवाज होता है देखी पारे आप के सॉफ्ट सॉफ्ट हो माने ये सॉफ्टनेसटा मुझे एक्सप्लेन करें ना। आप निजे फेस रे लगे देखिए तापर ही आप जापर वाओ इट्स लुक्स लगुच वाओ वेरी गुड। एबे मु जो बिंदीटा काढ़ी देदेवी मोर नेचुरल फेस लुक एकदम पूरा रेडी हो जाइए। आप जहाँ भी फेशियल दे पारे मुझे किसी फेशियल मेकअप लुक किसी माने सॉरी फेशियल कहली मेकअप दे पारे आउपर जहाँ भी किसी बहुत बढ़िया लगुच। मैंने इच्छा हो खाली एमती करने मस्त देखा। तो देखा नहीं लगुच हाथ को देखा तो जाऊनी लगुच हाथ को बहुत बढ़िया। तो देखो तो आप एमती थे फेस पैक लगे कि देखूँ केमती आपको फील है मत कमेंट्स निहाती भाव जनइबे। आउपर आप आइस भी आइसिंग करेंगे आइस भी लगे पारे आहरी माने भल लगे। मुझे आपको आगे टिप कहीदे जहाँ भी आप मेकअप नौ पार्टी को गला बेलू या जस्ट डेली मेकअप भी जब आप सबुदिन टिके आइसिंग कर फेस को टिके आइस रे एमती माने रब कर तो आपको फेस रो ग्लोटा माने नेचुरल ग्लो आसो। जमती कि किसी आप घी कुआरी लगे पारे आइस लगे पारे टमाटो लगे पारे। तो ये सब आप दिन टिके टाइम बाहर करके करें। आउपर मुझे टिके गोटे ये टोनर को टिके स्प्रे करदेवी। यहाँ हूँ मोर मम्स कोर देखिपे आपण मैंने। तो आई को क्लोज करके स्प्रे करदे। वाओ मम्स को बास्ना यहाँ माने टोनर एत बढ़िया जी माने एलोवेरा अच्छी। तो आपन को ठीक से देखा जाउथबो ना नहीं देखंतु। एबे तो एकदम पूरा परफेक्ट हो गला। ताकू एबे टिके आमे एमती टैप कर दबा छाड़ दबा सुखिया पाई रेडी हो गला हमरो। बढ़िया देखा बढ़िया लगुच ना आपन को भी यदि आप ट्राए करेंगे ताहले ही जानीपर। तो मत भी बहुत भल लगुच। तो मोर तो रोषे सरीगला डुगी को डुगी जाए शुई। तो मुझे आराम से आपन सहित कथा पार्ची किसी कहीपी ताको एबे टाइम हो गलानी। तो मुझे उठेदेबा उठे खाया पीवा बंदोबस्त करवा। बढ़िया। तो आपको वीडियो केमती लगे मत कमेंट्स से निहाती भाव जनइबे। ये ब्लॉग को मुझे शेष करुच्ची ब्लॉग तो नुह जस्ट गोटे फेशियल फेस पैक रो टिप्स। तो आपको केमती लगे मत कमेंट्स से निहाती भाव जनइबे। वीडियो जब भल लगी लाइक करने को जमार भूलें। बाकी आप फ्रेंड्स मान सहित शेयर निहाती भाव करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करदे। पुणी देखा नेक्स्ट गोटे ब्लॉग रे नेक्स्ट वीडियो मुझे ट्राए करी गोटे मेकअप लुक आने। तो टिल देन थैंक्स फॉर वाचिंग बाय।